अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरे आप खैरियत से होंगे। मैं हूं इकबाल, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल इकबाल टेक टीवी। तो आज हमारे पास एक एलजी का टीवी है 14 इंच वाला। तो इसके अंदर वीडियो प्रॉब्लम भी है और उसके बाद ऑडियो प्रॉब्लम भी है। ये एलजी का टीवी है, यहाँ पर देख लें जी, ये एलजी का टीवी है। तो हम इसको करते हैं जी रिपेयर। इसके अंदर क्या प्रॉब्लम है इसको करते हैं ओपन। यहाँ से वीडियो को एक बार रोक देते हैं और इसको कर लेते हैं ओपन। जी दोस्तों, हमने टीवी को कर लिया है ओपन और ओपन करने के बाद सबसे पहले हम इसको पावर देंगे और पावर देने के बाद हम इसके 185 वोल्टेज चेक करेंगे। क्या इसके अंदर यहाँ पर जो हमारी ये बेस लगी है तो इसके अंदर यहाँ पर वोल्टेज आ रहे हैं या नहीं। 185 वोल्टेज को चेक करेंगे। यहाँ पर आपको दिखा दूँ मैं, तो हम मीटर को एडजस्ट कर लेते हैं और यहाँ पर चेक कर लेते हैं कि हमारे जो 185 वोल्टेज है वो आ रहे हैं या नहीं। तो जब तक ये 185 वोल्टेज ना बने तो हम क्या मसला होता है कि हमारी जो पिक्चर है वो नहीं आती। तो हम मीटर को एडजस्ट कर लेते हैं और कैमरे को भी सेट कर लेते हैं। जी दोस्तों, हमने मीटर को कर लिया है एडजस्ट। अब हम चेक कर लेते हैं यहाँ पर 185 वोल्टेज क्या हमारे आ रहे हैं या नहीं। तो यहाँ देखें जी, यहाँ पर सिर्फ 9 वोल्टेज आ रहे हैं तकरीबन। यहाँ पर आप देख सकते हैं, तो यहाँ पर सिर्फ 9 वोल्टेज ही आ रहे हैं। तो अब हम क्या करेंगे कि हम सर्किट को ओपन एक बार करते हैं और उसके बाद हम इसको चेक कर लेते हैं कि इसके अंदर कोई ये जो कैपेसिटर होता है वो भी ख़राब हो सकता है और इसकी वायर भी ख़राब हो सकती है। जी दोस्तों, हमने सर्किट को उल्टा लिया है। अब यहाँ से हम इसके 180 वोल्टेज 185 वोल्टेज चेक करेंगे। तो यहाँ पर ये हमारे जो वोल्टेज हैं वो बिल्कुल ओके 193 वोल्टेज आ रहे हैं तकरीबन। तो इसका मतलब है यहाँ पर जो नीचे एक पिन होती है या वायर है वो टूटी हुई है। तो अब हम इसको यहाँ से शॉर्ट को एक बार हटाते हैं, देखते हैं और यहाँ पर डायरेक्ट वायर लगा देते हैं। फिर देखते हैं टीवी की पोजीशन क्या बनती है। तो हम यहाँ पर डायरेक्ट वायर को ही जोड़ रहे हैं। यहाँ पर ये ग्राउंड है और ये हीटर है और यहाँ पर 185 वोल्टेज हैं। तो यहाँ पर इसकी जो पिन है ऊपर से बिल्कुल सही दिख रही थी, हमने वायर को काट के यहाँ पर लगा दिया है। तो अब हम टीवी की पोजीशन को चेक करेंगे, क्या हमारा टीवी है वो ओके हुआ है या नहीं। तो अब हम यहाँ से इसको ऐसे कर लेते हैं एक बार। यहाँ पर देख सकते हैं जी, हमने इस वायर को काट के यहाँ पर नीचे लगा दिया है। तो अब हम देखेंगे कि हमारा जो टीवी है वो क्या उसकी जो पिक्चर का प्रॉब्लम है वो सॉल्व हुआ है या नहीं। तो अब हम टीवी को फिर लाइन देंगे और लाइन देने के बाद हम इसको चेक कर लेते हैं एक बार, देखते हैं जी। तो ऐसी हमारी रिपेयरिंग की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दिया करें और साथ में घंटे के निशान को दबा दिया करें ताकि जब भी हमारी कोई नई वीडियो आए तो उसका आपको नोटिफिकेशन मिल सके। तो अब हम टीवी को पावर देते हैं एक बार। तो हम यहाँ से कैमरे को एक बार उतार कर आपको दिखा देते हैं जी, हमने लाइन दे दी है। तो यहाँ देख सकते जो हमारा टीवी है वो बिल्कुल ओके हो चुका है, इसका पिक्चर का प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका है। तो ऐसी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ में घंटे निशान करवा दें ताकि जब भी हमारी कोई नई वीडियो आए तो उसका नोटिफिकेशन मिल सके। अगली वीडियो को जनाब खुदा हाफिज़।